आपको काओ देखा। ओके दोस्तों, गुड मॉर्निंग, वेलकम माय टू न्यू ब्लॉग। आज तक लीजिए, मैं जब मैं गांव पे रहता था तब अपने में वैसे ही वीडियो बनाया करता था। तो इसलिए मेरे पापा कहे अब तुम अच्छी वीडियो बनाने लगो। तो कुछ दिन में मैं वीडियो बनाना सीख गया और आज तक वीडियो बना रहा हूँ। और बताया कितने दिन से मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरे को पता ही नहीं है कि मैं कितने दिन से वीडियो बना रहा हूँ। 6 दिन से, 6 नहीं 6000 दिन से, 50,000 दिन से, पता नहीं, बहुत वीडियो बना चुका हूँ मैं। पूरा कैमरा भर चुका है। अब देखो इसमें कितने वीडियो पड़ी हैं। गाइस मैं आपको बाइक की आवाज़ निकाल के दिखाऊं। और दूसरी निकाल के दिखाऊं। और दूसरी निकाल के दिखाऊं। बहुत मीठा लगता है जब आवाज़ निकाल। गाइस अगर कोई की गले में कुछ अटक नहीं फंस गया तो क्या कहते हैं उसे, क्या कहते हैं, पानी पीने की ज़रूरत है। पानी पिएगा तो शायद लेकर जाएगी, मतलब यहाँ से हट जाएगी, नीचे चली जाएगी गले से। देखो मैं जीप के बिना बोल लेता हूँ। जीप पकड़ लेता हूँ ना तो मैं बोल ही नहीं पाता। देखो काओ देखा। फिर से बोलूं, हेलो देखो जीप का पकड़ा हूँ। देखा, देहाती बोल रहा हूँ। ये देखो दोस्तों, मेरा भाई क्या कर रहा है, गुड्डा को प्यार कर रहा है। ये देखो, गुड्डा को प्यार कर रहा है। गुड्डा को प्यार कर रहा है। लो, मेरे को दे दो। लो।